इस नवरात्रि करें ये उपाय। चलिए जानते हैं। नवरात्रि से लेके 9 नवरात्रों तक 9 दिन तक आपको करना ही करना है। करना क्या होगा, आपको एक पान का पत्ता लेना है, उसके ऊपर एक सुपारी, जो पूजा में इस्तेमाल होने वाली सुपारी आती है, वो रखनी है, 2 इलायची रखनी है, 2 लौंग रखनी है और एक बताशा जो मिठाई होती है, या वो रख सकते हैं, या बताशा हमारे यहाँ पे नॉर्थ में मिलता है, वो आप रख लीजिए, मीठा कुछ भी रख लीजिए। वो आपको जो है माँ को अर्पण करना है इवनिंग के समय, शाम के समय करें तो मजा आ जाएगा आपको। और माँ की दुर्गा सप्तशती का, दुर्गा चालीसा का पाठ पूरे सहपरिवार बैठकर आपने कर लिया तो आपके घर में धन की बारिश होके ही रहेगी। 9 के 9 दिन अगर आपने इस तरीके से नियम कर लिया तो आपके घर में पैसे का जो है ना भंडारे भरने वाले हैं। माँ इतनी प्रसन्न आपसे हो जाएगी। माँ को बहुत ज्यादा प्रिय है पान का प्रसाद।